नॉलेज है। लग रहा है काफी टाइम से एसी ठीक कर रहे होंगे आप। मैडम पहला दिन आज। अरे वाह, इतनी आसानी से कैसे लग गया आपको पता? मैडम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करी है मैंने। 8 महीने से नौकरी ढूंढ रहा था, नहीं मिली। 4 साल लगकर पढ़ाई करी मैंने, दिन रात, ना खाना ना सोना, कुछ नहीं। मम्मी पापा का सपना था कि बेटा कुछ बड़ा करे, कोई बड़ी नौकरी हासिल करे, मगर कभी किसी ने जानने की कोशिश ही नहीं करी